गंदा बच्चा, एक मम्मा का गंदा बच्चा। पापा को कॉल करें? कर। अच्छा, क्या बात करनी है अपने पापा से? क्या बात करनी है अपने पापा से? पापा को बताओगे तबीयत खराब हुई है? अच्छा, और क्या कहना पापा से आपने? ओ, गंदी बात, टंग शो नहीं करते ना फिर। बहुत बदमाश हो गए हो आप, बहुत बदमाश हो गए हो। आपकी बात नहीं करानी मैंने पापा से।